हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल स्मार्ट टेक पर। मैं आपका दोस्त फिर हाजिर हूँ आपके सामने एक नए स्मार्ट गैजेट को लेकर। ये है इलेक्ट्रॉनिक बायोमेट्रिक लॉक। बहुत ही छोटा और लुक वाइज बहुत ही ब्यूटीफुल। आप देख, बड़ा ही छोटा है। मेरे हाथ में ये बिल्कुल समा गया है। ये एक फिंगर लॉक है, इसमें कोई भी की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपकी उंगलियों का कमाल से ये लॉक खुल जाएगा। मैं देखिए एक डेमो दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, एक और बार, ये आपके सिर्फ फिंगर टच करने से ही लॉक ऑपरेट हो जाएगा और ऑटोमेटिक अनलॉक हो जाएगा। अब आपको कोई भी की संभालने का झंझट नहीं है, की खोने का डर नहीं है। ये बायोमेट्रिक लॉक है, ये सिर्फ आपकी फिंगर से खुलेगा। ये प्रोडक्ट मुझे बहुत अच्छा लगा तो मैंने सोचा आपको भी बताएं। ये चार्जेबल लॉक है, आप इसको अगर डिस्चार्ज है तो इसे चार्ज भी कर सकते हैं। और इसमें सबसे अच्छी बात ये कि अगर ये डिस्चार्ज हो जाता है तो ये अनलॉक पोजीशन पर नहीं आएगा जब तक कि ये चार्ज होने के बाद में आपकी फिंगर टिप से अनलॉक ना हो। इसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर देखिए, ये एलईडी का एक पॉइंट दे रखा है जो कि एलईडी इंडिकेशन है। मैं एक बार इसको आपको जला के बताता हूँ। ये देखिए, इसने थंब एक्सेस कर लिया, सही थंब था इसलिए इसने यहाँ पर ग्रीन इंडिकेशन दिया था। इसमें यहाँ पर आप देखेंगे साइड में यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट दे रखा है। अगर ये डिस्चार्ज हो जाता है आप इसे चार्ज कर सकते हैं। ये बहुत ही छोटा सा लॉक है, आप इसको आपके घर के सेफ वगैरह में, अगर आपके जहन में इस लॉक से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप बिल्कुल कमेंट्स बॉक्स में जाकर हमसे सवाल पूछ सकते हैं। हम जल्द से जल्द आपके क्वेश्चन का रिप्लाई करेंगे। आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।